खांसी की दवाइयाँ गर्म तासीर की होती हैं, ज़्यादातर होनी भी चाहिए, तभी वो लाभ करेंगी, लेकिन उसकी गर्मी आपको ना हो जाए उसके लिए उसे भोजन के बाद लें। और खांसी की दवाइयाँ पानी से ना निकलें, चाट कर या चूस कर लेनी होती हैं ताकि उसका असर गले में लगे। और दिन में 5-6 बार तोड़ करके थोड़े थोड़े डोज लेनी होती हैं, एक ही बार लेने से इसका लाभ नहीं होगा। अगर आप खाली पेट दवाइयाँ लेंगे खांसी की तो ये लीवर में और पेट में गर्मी कर सकती है।